हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन को सिलेक्ट कर लें ताकि आप देख पाए हमारे सारे वीडियोस सबसे पहले। ठंड के मौसम में सर्दी जुकाम और नाक बहने की समस्या आम है। छोटे बच्चे इस मौसम में इन समस्याओं से ज्यादा परेशान होते हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि आपके घर में मौजूद प्याज सर्दी के मौसम में होने वाली इन सभी समस्याओं का आसान घरेलू इलाज है? जी हाँ, अमेरिका और चीन में प्याज को सर्दी जुकाम की आम समस्याओं में इस्तेमाल किया जाता है। दरअसल प्याज में एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं जो सूजन को दूर करते हैं और छाती में जमा बलगम को साफ करते हैं। आइए जानते हैं कि किस तरह आप इन समस्याओं में प्याज का इस्तेमाल कर सकते हैं। प्याज में एक खास तत्व होता है जिसे क्वेरसेटिन कहते हैं। ये एक तरह का फ्लेवोनॉइड है जो एंटीऑक्सीडेंट की तरह काम करता है और फ्री रेडिकल से लड़ने में मदद करता है। इसके साथ ही प्याज के सेवन से शरीर में हिस्टामाइन का उत्पादन अच्छी तरह होता है। हिस्टामाइन हमारी रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाने के लिए एक जरूरी तत्व है। वैसे तो सभी तरह की प्याज में औषधीय गुण होते हैं, इसलिए ये सर्दी जुकाम की समस्याओं को जल्द ठीक करती है। मगर लाल प्याज में क्वेरसेटिन की मात्रा ज्यादा होती है। अगर आप अक्सर बीमार रहते हैं और सर्दियों के मौसम में आपको बार बार सर्दी जुकाम और नाक बहने की समस्या होती है तो प्याज और लहसुन को अपने आहार में जरूर शामिल करें। केवल छौंक लगाने या सब्जी के रूप में ही नहीं, प्याज का प्रयोग आपको सलाद के रूप में भी करना चाहिए। कच्ची प्याज का सेवन आपकी सेहत के लिए बहुत फायदेमंद होता है। दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसा लगा और आपका इस बारे में क्या विचार है, ये हमें नीचे दिए कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। साथ ही इस वीडियो को लाइक करें जिससे हमें और वीडियोस बनाने के लिए मोटिवेशन मिलेगा।